नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल दिव्य आयुर्वेदा एक समाधान में। तो दोस्तों, फिर से मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ और ये काफ़ी दिनों के बाद लाया हूँ। कहीं मैं दूसरी जगह पर व्यस्त था, वीडियो नहीं बना पा रहे थे, इसीलिए सभी श्रोताओं को हमारी तरफ से सॉरी। दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ अपने क्षेत्रीय भाषा में जिसे सिझुई बोला जाता है। इसके और भी कई नाम हैं लेकिन मुझे पता नहीं, लेकिन इसे अपना क्षेत्रीय भाषा के हिसाब से सिझुई बोला जाता है। आप देख सकते हैं हमारे सामने है सिझुई, और इसका मैं आज कुछ जानकारी देने वाला हूँ जो कि कुछ खास होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि सिझुई जो कभी भी हमारे दांतों में दर्द हो जाता है और कई दवा हम यूज़ करते हैं फिर भी सही नहीं होता है, बार बार दवा खाना पड़ता है, जिससे हमारे लीवर, किडनी, हार्ट ये सही पे इफेक्ट डालता है और बाद में हम कहीं ना कहीं हार्ट डिजीज पेशेंट हो जाते हैं या फिर किडनी या फिर लीवर, ये सारे समस्याओं से हमें जूझना पड़ता है। तो दोस्तों, आज मैं इसी के बारे में सही जानकारी देने वाला हूँ कि इसे किस तरह से हम यूज़ करेंगे जिससे कि दांत में अगर दर्द हो, पूरा पीड़ा हो रहा हो, तो सरल सा उपाय है हमारे पास कि अगर सिझुई के बारे में कोई जान रहे हो तो आप फ़ौरन ही कहीं पर जा कर के आप, जैसे मैं दिखाना चाहता हूँ, हमारे पास रुई का फुहा है जिससे हम किस तरह से इसे हम इस्तेमाल करेंगे अपना सिझुई का जो दूध होता है। देखिए दोस्तों, हम इसे हम इस प्रकार से इसको तोड़ेंगे। इस तरह से हम तोड़ेंगे इसे और इसे, ये देखिए दूध निकलता दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को। तो ये दूध जो है तो इसमें इसे संग्रहित करना है। इसे इसमें एक खुद का खुद ये खुद से अपना सोख लेगा दूध को, और इस दूध को क्या करना है, इसे दांतों में अपना डालना है। और एक विशेषता और है, आपका जो दांतों का दर्द छोड़ करके आपका जो अगर दांतों में होल हो गया हो, खड्डा पड़ गया हो, तो उसमें क्या है, इसे डालने से वो आपको डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा और आप आसानी से अपना दांत जो है इसी से निकल जाएगा, टूट जाएगा, ऑटोमेटिक टूट करके बाहर आ जाएगा। हाँ, लेकिन इसमें थोड़ा सावधानी रखना है कि दांत का कोई दूसरा भाग हिस्से में नहीं जाना चाहिए, नहीं तो दूसरा दांत है उस पर भी ये प्रभाव डालता है। ये रही बात दोस्तों दांतों के विषय में। बाकी इसके और भी बहुत विशेषताएँ हैं, गुण हैं, जो कि आपको अगर खांसी हो गया हो बहुत ज़्यादा और कई दवा से आप कई डॉक्टर के पास जा चुके हो और आप इलाज करवा चुके हो और आप कई इंजेक्शन, कई दवा बदल लिए हो और सही नहीं हो रहा हो, तो आप इस पत्तों को ऐसा तोड़ करके, जैसे जो पत्ता है, इस पत्ता को आप 10-15 तोड़ करके ले आएँ और ला करके आप इसे आग में भून लें। आग में भूनने के बाद इसे पूरा रस निकाल लें निचोड़ करके और सूती के कपड़े में छान लें। 2 साल के नीचे से अगर बच्चा हो तो उसे हाफ चम्मच यानी आधा चम्मच ले करके उसे सुबह
सुबह शाम उसे पिलाएं तो शीघ्र ही आपका गारंटी के साथ आपका जो है खांसी ख़त्म कर देगा। ये मेरा गारंटी है कि इससे कितना हो बड़ा खांसी हो इससे चला जाता है। और इसमें थोड़ा सा और मैं बताना चाहता हूँ, अगर बच्चे से 1 से 2 साल का बीच 3 साल के बीच का बच्चा हो, उससे ऊपर हो तो आप 1 चम्मच दे सकते हैं सुबह और शाम। अगर ज़्यादा खांसी हो तो उसे 3 समय दे सकते हो। और अगर बड़ा आदमी हो 10 साल के ऊपर हो तो उसे आप 3 चम्मच 4 चम्मच एक टाइम में दे सकते हैं। तो इससे क्या होगा, बहुत जल्दी ही आपको आराम मिलेगा। बस इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर दूसरे वीडियो के साथ, दूसरे जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।